الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ، اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کی تعریف اور توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر ایک عبادت، ریاضت اور ہر ایک بندگی کا اکیلا اور مستحق رب ہے، جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، بندگی کا طریقہ بتلایا اور بندگی پر ملنے والے انعام اور بندگی سے روگردانی کرنے پر ملنے والی سزا، ان دونوں سے واقف کروایا اور ہم اور آپ کو اس دین پر عمل پیرا ہونے کی راہ میں رہنمائی کرنے کے لیے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی، اپنا رسول، نبوت کے سلسلے کی آخری کڑی بنا کر دنیا میں مبعوث فرمایا. حاضرین جمعہ، ایک مسلمان کو اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ بنائے رکھنے کے لیے خود کا محاسبہ کرتے رہنا چاہیے. محاسبہ یعنی آدمی اپنا حساب خود لے، اپنا جائزہ خود لے، اپنے بارے میں اپنے آپ سے خود پوچھے اور یہ پوچھنا خود کی تعریف کے لیے نہ ہو بلکہ خود کی کمی، کمزوری، کوتاہی اور ہمارے اور آپ کے اندر جو نقص پیدا ہو گیا ہے، دنیا والوں کو نظر آئے نہ آئے مجھے خود اپنی کمی کا پتہ ہونا چاہیے. یہ محاسبہ ہوتا ہے اور یہ محاسبہ ایک مومن کی زندگی میں ہونا چاہیے، اس لیے کہ اسی محاسبے کے ذریعے بندہ اپنی اصلاح کے سفر کا آغاز کرتا ہے. میں جس دن یہ سمجھوں گا کہ میرے اندر کوئی کمی ہے تو میں اسی دن سے اپنی اس کمی کو پورا کرنے کی فکر کروں گا، ورنہ اگر معاملہ یہ ہو کہ میں اپنی کمی خود نہ پہچانوں تو اپنے آپ کو مکمل ہی سمجھا بیٹھا رہوں گا، یا بسا اوقات سامنے والا کسی انسان کی طرف سے مجھے تنبیہ کی جائے تو مجھے احساس تو ہوگا کہ کمی ہے لیکن سامنے والے نے ٹوکا ہے، طبیعت میں ضد، ایک کمی، ایک قسم کا کہ ناراضگی کا جذبہ پیدا ہوگا، وہ قبول نہیں کر پائے گا. اس لیے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو ایک بڑی ہی اہم تعلیم یہ سکھلائی بتلائی ہے کہ ہم اور آپ کو خود کا محاسبہ کرتے رہنا چاہیے اور خود کے محاسبے میں اپنی خوبیوں کو نہیں بلکہ اپنی کمیوں کو دیکھنا چاہیے. شیطان کا یہ بھی بڑا مکر ہے کہ انسان اپنے خیر کو دیکھنے کی طرف، شر کو دیکھنے کی طرف آتا ہے تو شیطان تو نہیں چاہتا نا کہ اسے اس کی کمیوں کا پتہ چلے، وہ تو چاہتا یہ ہے کہ انسان دھوکے میں مبتلا رہے. تو آدمی محاسبہ کرنے پر بھی آئے تو شیطان انسان کو خود کی خوبیاں دکھلاتا ہے، اپنی خامیوں کی طرف سے غافل ہی کرنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن ایک مومن، ایک مسلمان سمجھدار ہوتا ہے، عقل مند ہوتا ہے، اسے پتا ہے کہ میں انسان ہوں تو میں 100% صحیح کبھی نہیں ہو سکتا، اس لیے وہ ہمیشہ خود کی تنقید کرتا ہے، خود کا حساب لیتا ہے، اپنا محاسبہ کرتا رہتا ہے. اور یہی بات اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے ان الفاظ میں بیان فرمائی، کہا وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ، ہر نفس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے کیا بھیجا ہے.
आइंदा आने वाले दिन यानी आखिरत के दिन के लिए उसने क्या तैयारी की, यह उसे देखना चाहिए। जब नजर उखरवी होगी, जब हिसाब इस पैमाने पर होगा कि मेरा अमल आखिरत में कामयाबी दिलाने वाला है कि नहीं, तो फिर इंसान अपनी खूबियों से ज्यादा अपनी खामियों पर अफसोस करेगा और अपनी खूबियों को संभालने की फिक्र करेगा। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको इस बात की तालीम दी है। आज इस खुतबे में मुख्तसर सी एक बात सिर्फ मुझे आपके सामने जिक्र करनी है। ये जो मुहासबा है हमें अपने अकाइद के बारे में करना है, हमें अपनी इबादतों के सिलसिले में करना है, हमें अपने अखलाक जाती आदात और अतवार के सिलसिले में करना है, हमें अपने मुआमलात के सिलसिले में करना है। हमारे रोजमर्रा के जो मामूलात हैं, सुबह से शाम तक हम क्या कुछ करते हैं उनके बारे में करना है। हमें अपनी ईमानी जिंदगी के हर पहलू से मुताल्लिक मुहासबा करना है, और जब हम ये मुहासबा करेंगे तो फिर इस्लामी शरीयत हम और आपको ये बतलाती है कि हमारा ये मुहासबा हर दिन हम और आपकी ईमानी जिंदगी में सुधार का सबब बनेगा, हमारी और आपकी अमली जिंदगी में निखार आएगा। हर दिन हम कुछ ना कुछ अपने अंदर बदलने की कोशिश करेंगे और जिसमें खलल है उसे घटाएंगे, कमी है उसे दूर करेंगे, और अपने आप को संवारने बनाने की कोशिश करके अल्लाह ताला से नजदीक होते जाएंगे, जन्नत से करीब तर होते चले जाएंगे। गिरामी कद्र, आज आपके सामने मुझे इसी बुनियादी बात को रखते हुए सिर्फ एक तालीम को याद दिलाना है कि हमारी जिंदगी में मुआमलात का जो बिगाड़ है, हमारी और आपकी जिंदगी में मुआमलात और सुलूक में जो कमी है, जो नक्स है, उसको सुधारने के लिए इस्लामी तालीम, इस्लामी शरीयत ने एक बड़ी अहम तालीम दी। इस तालीम को हम और आप अपने मुहासबे के अंदर लाएं, इस तालीम की रोशनी में खुद का मुहासबा करें, तो यह तालीम हमारे मुआमलात को पूरी तरह से सुधार सकती है। और वह तालीम क्या है? सही बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, हजरत अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि वल्लाहि ला युमिन, कसम है अल्लाह की वह आदमी मोमिन हो ही नहीं सकता, या कोई भी आदमी उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वह अपने भाई के लिए वही पसंद करे, पसंद ना करे जो अपने लिए पसंद करता है। आज इस्लामी शरीयत की इस तालीम को हम और आपको अपने दिलो दिमाग में जिंदा करने की जरूरत है कि हम लोगों के साथ मुआमला करते हैं, और मुआमला करना हमारी जिंदगी का लाजिमी जुज है। हम लोगों से कटकर नहीं जीत सकते, ना हम और आप दुनिया में अलग होकर जी सकते हैं, ना हमारे मुआमलात आगे बढ़ सकते हैं। वो तिजारत हो, वो घर बार हो, वो पड़ोस हो, मुआशरा हो, गली मोहल्ले के मसाइल हो, वो हमारी जिंदगी के निजी मामलात हो, इंसान इंसान से मिलके मुकम्मल होता है, इंसान इंसान से मिलकर अपने मामलात को पूरा करता है, तो ताल्लुकात इंसानी जिंदगी का लाजिमी हिस्सा है। इस्लामी शरीयत यह कहती है कि देखो, तुम्हें यह साबिता हमेशा याद रखना चाहिए, तुम अपने लिए जो पसंद करते हो वही अपने भाई के लिए पसंद करो, जो आप और मैं अपने लिए पसंद करते हैं वही अपने भाई के लिए पसंद करें। दूसरे अल्फाज में, सादा अल्फाज में यूं कहें, किसी भी इंसान के साथ किसी भी किस्म का मामला करते हुए हम अपने आप को उसकी जगह पे रखें, और हम देखें कि हम वहां हो तो हम क्या पसंद करेंगे, जो वहां रहकर हम पसंद करेंगे यहां से वही मामला उसकी तरफ जाना चाहिए। सामने वाला कोई गलत भी हो सकता है, सामने वाला बहुत अच्छा भी हो सकता है, सामने वाला इंसान बहुत ज्यादा समझदार भी हो सकता है, बहुत ज्यादा नादान भी हो सकता है। अपने आप को उसकी जगह पर रखकर देखें कि इस मुकाम पर अगर मैं होता तो मैं अपने लिए क्या पसंद करता, अपने लिए मैं क्या चाहता। आप उस जगह पर अपने आप को रखकर फिर वो मुआमला करें जो आपका नफ्स पसंद करता हो। मैं अगर होता तो मुझे यहां यही बात पसंद आती। आपने देख लिया, मिसाल के तौर पर आपने देख लिया किसी आदमी से गलती हो रही है, आप उसकी इसलाह करना चाहते हैं, आप अपने आप को वहां रख लीजिए उसकी जगह पे। आप कैसे करना चाहते हैं? क्या आप यह पसंद करेंगे कि आपको भरी महफिल में लोगों के सामने ऐसे डांट दिया जाए? नहीं, आप कहेंगे कि गलती मेरी है लेकिन मुझे थोड़ा तन्हाई में बता दिया होता तो बेहतर होता। इस्लाम कहता है आपको भी उसे तन्हाई में समझाना चाहिए। हां, इस्लामी शरीयत के अपने जाबिते हैं, कभी कभार बुराई एक इंसान की ना होकर एक समाज का हिस्सा बन जाए तो टोकने का मकसद भी फर्द नहीं होता, मुआशरा होता है, तो फिर आदमी मुआशरे को बोले। इस्लाम यह जाबिता देता है कि हम और आप अपने आप को दूसरी जगह पर रखकर मुआमला करना सीखें। हाजिन गिरामी कद्र, जिस दिन हमारी और आपकी जिंदगी में यह उसूल आ जाएगा,
कि किसी भी इंसान के साथ मुआमला करते हुए हम अपने आप को उसकी जगह रखकर मुआमला करेंगे। आप यकीन माने, ये इंसानी नफ्स के जितने फितने हैं जो लोगों के मुआमलात को बिगाड़ते हैं, हसद हो, जलन हो, किसी की तकलीफ देखी देखने में खुशी महसूस होती हो, या किसी के सिलसिले में किसी भी किस्म के गलत जज्बे को इंसान के दिल में जगह मिल सकती हो, ये सारी बीमारियां एक झटके में खत्म हो जाएंगी। एक ज़ाबिता इस्लाम ने दिया, सामने वाले को अपनी जगह पे नहीं, अपने आप को उसकी जगह पे रखकर देखो। वो जैसा भी हो, अपने आप को उसकी जगह पे रखकर देखो। जो मामला अपने लिए पसंद करते हो, वही मामला उसके साथ करो। ये जो मामला है, इस्लामी शरीयत ने जो हम और आपको सिखाया, ये हमारे मामलात की अहम बुनियाद है, और एक मुसलमान के मामलात इसी बुनियाद पर तय होते हैं। कोई आदमी मदद के लिए आता है, कोई आदमी मदद करने के बाद अब वो अपने मसाइल हल करने के लिए आ रहा है, हर दो तरफ आपको अपनी जगह पे मामला रखना चाहिए। मैं आपको दो मिसालें देता हूं। एक आदमी जरूरतमंद आपके पास आया, अपनी कोई जरूरत लेके कर्जा लेने के लिए आया, आप अपने आप को उसकी जगह रखकर देखिए कि आपको भी जरूरत पड़ सकती है कर्जे की, उसको कर्जा दीजिए। और दूसरी तरफ यह भी होना चाहिए, मैंने आपको कर्जा दिया या मैं आपको कर्जा दिया, अब मैं वसूल करने के लिए आ रहा हूं, तो मैं क्या चाहूंगा कि जिस तरह लिया था उतनी आसानी से मुझे दे दे। यहां भी मैं अपने आप को आपकी जगह रखकर देखूं, आपने गलती कर ली, मैं आपको टोकना चाहता हूं, अपने आप को आपकी जगह रखकर देखूं कि अगर मुझसे गलती हो तो मैं कैसे टोका जाना पसंद करूंगा। और दूसरी तरफ यह भी कि मैंने गलती की है, मेरी गलती की इसलाह जरूरी है, अगर कोई मुझे टोकने का मौका ना दे तो फिर मेरी इसलाह कैसे होगी, टोकने वाले को भी आप उसका मौका दें। सादा सा मामला है, आप इधर रहें कि उधर रहें, किसी भी मामले के जो तरफैन होते हैं, आप कहीं भी रहें, हर आदमी सामने वाले को अपनी जगह रख कर देखे तो मामला खुद ब खुद संभलना शुरू हो जाएंगे। हाजिरीन गिरामी, इस्लामी शरीयत की नजर में यह तालीम इस कदर ज्यादा अहम है कि एक मुसलमान होने की हैसियत से हम और आपको अपने मामलात को अगर सुधारना है, संभालना है, तो फिर हमें इस तालीम को अपनी जिंदगी में लाना पड़ेगा कि सामने वाला इंसान सामने है लेकिन हकीकत में मैं उसकी जगह पे हूं। इसीलिए कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने एक से ज़ायद मुकाम पर अपने मोमिन भाई को खुद अपने नफ्स से ताबीर किया। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, इदा दखल तुम बुयूतन फसल्लिमु अला अनफुसिकुम, जब तुम लोग घरों में दाखिल हो तो तुम अपने आप को सलाम करो। मुफस्सिरीन किराम ने लिखा, आदमी घर में दाखिल हो तो खुद को सलाम नहीं करता, घर वालों को सलाम करता है। इसका मतलब यह है कि वो जो घर वाले हैं वो वही हैं जो तुम हो, वो तुम्हारे अपने भाई हैं, तुमको सलाम करते हो तो गया सलामती की दुआ तुम अपने आप पे भेजते हो। ये फसल्लिमु अला अनफुसिकुम, अपने नफ्सों पे सलाम करो, ये असल में तुम्हारे अपने मोमिन भाइयों को सलाम करो वाली बात है। इस्लामी शरीयत यह कहती है कि मोमिन मोमिन का भाई है, एक जिस्म के हिस्से हैं, एक हिस्सा दूसरे हिस्से से नाराज नहीं हो सकता, एक हिस्सा दूसरे हिस्से से कटकर चल नहीं सकता। इसी बुनियाद को मजबूत करने की इस्लाम ने तरगीब दिलाई है, और यह बुनियाद अगर दुरुस्त हो गई, हमारे आपके मामलात खुद ब खुद सुधर जाएंगे, समर जाएंगे। हाजिर गिरामी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक अहम हदीस सुनाकर मैं अपनी गुफ्तगू समेटना चाहता हूं। सही मुस्लिम की यह रिवायत है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने आस रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम एक सफर में थे। एक मुकाम पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ाव डाला, क़याम करने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक गए, काफिला रोक लिया। अब हर आदमी अपने अपने काम में लगा है, कोई अपना खेमा लगा रहा है, कोई अपने जानवरों को चारा पानी देने में लगा हुआ है, कोई आदमी अपने ठहरने का इंतजाम करने में लगा हुआ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को इकट्ठा किया, आवाज लगाई, और वहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खुतबा इरशाद फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने एक तकरीर की, आपने फरमाया कि लोगों सुनो, मुझसे पहले जितने अंबिया आए हैं सब अंबिया का यह तरीका रहा कि वह अपनी कौम को जो भी खैर की बात होते वो सारी बातें बताते थे, और शर की बात, नुकसान की बात, परेशानी, तकलीफ, मुसीबत की जो भी बात हो सकती, जो भी फितने होते वो भी सब बता दिया करते थे। लिहाजा मैं भी अब तुम्हें बता रहा हूं कि तुम्हारे साथ क्या होने वाला है। अल्लाह के नबी ने फिर आगे बढ़कर बयान फरमाया, कहा कि सुनो, मेरी उम्मत के ताल्लुक से अल्लाह ताला का यह फैसला है कि इस उम्मत का जो इब्तदाई दौर होगा वह आफियत में गुजरेगा, इस उम्मत का जो इब्तदाई दौर है वह आफियत में गुजरेगा,
लेकिन बाद का जब दौर आएगा तो फितने ही फितने आएंगे, बाद के दौर में फितने ही फितने आएंगे। इब्तिदा आफियत वाली होगी, बाद में इंतहा आजमाइश वाली होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर ये जो बाद के दौर में आने वाले फितने हैं उनकी वजाहत करते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे फितने आएंगे कि एक मोमिन अपने ईमान का खतरा हर पल महसूस करेगा। एक फितना आएगा तो मोमिन कहेगा हाजी मुहलिकती, ये फितना मुझे बर्बाद कर देगा, मेरा ईमान लूट लेगा, मेरा सब कुछ लूट लेगा। लेकिन फिर वो फितना चला जाएगा तो समझेगा कि चलो अल्लाह ने आफियत में रखा कि इस फितने का मुझे शिकार नहीं किया। नया फितना आएगा और नया फितना पहले से ज्यादा खतरनाक होगा। फयुरक्किकु बअदुहु बअदा, हर बाद में आने वाला पहले वाले फितने के मुकाबले में ज्यादा शदीद होगा और पहले वाले फितने को हल्का और मामूली साबित करेगा। इसी कैफियत में लोगों की आजमाइश पर आजमाइश होती जाएगी, इनके दीन और ईमान को आजमाया जाएगा। ये वो आजमाइश है जिसकी पेशिनगोई अल्लाह के नबी ने की। कहा बाद के जमाने में फितनों पे फितने आएंगे और हर फितना ऐसे होगा कि पहले के मुकाबले में ज्यादा सख्त होगा। और अकलमंद मोमिन पहचानेगा, कहेगा कहीं मेरा दीन ना लूट जाए, मेरा ईमान ना लूट जाए, कहीं मेरी दौलत ना चली जाए, ईमान की यह जो दौलत है चली ना जाए। ऐसे फितनों का दौर होगा, यह उम्मत के बाद के दौर की सूरत हाल होगी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पेशिन गोई फरमाई और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात बयान की वो आज हमारे सामने हमें याद रखने की है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फमन अराद अन युज़हज़ह अनिन्नार। अल्लाह के नबी ने कहा कि अब ये जो फितनों का दौर आएगा, ऐसे दौर में अगर कोई आदमी चाहता है कि उसे जहन्नम से दूर कर दिया जाए, वयुदखल अल-जन्ना, उसे जन्नत में दाखिल कर दिया जाए, तो ऐसे आदमी को तीन काम करने चाहिए। फितने आएंगे, पैदर पर आएंगे, हर बाद में आने वाला पहले से ज्यादा बड़ा फितना होगा और ऐसे फितने होंगे जिसमें दीनों ईमान दांव पे लगा रहेगा और सही ईमान वाला हमेशा डरता रहेगा कि कहीं मेरा ईमान न छीन जाए, कहीं मैं फितने का शिकार ना हो जाऊं। ऐसे दौर में अपने आप को जहन्नम से बचाकर जन्नत की तरफ ले जाना चाहते हो। अल्लाह के नबी ने कहा तीन काम अल्लाह के नबी ने गिनाए। कहा फल तअतीही मनीयतुहु व हुवा युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। दो बातें एक जुमले में अल्लाह के नबी ने कही। कहा सबसे पहले इसकी कोशिश करे कि ईमान अपने हाथ से जाने ना दे। अल्लाह पर और आखिरत पर जो ईमान है, ये ईमान कभी हाथ से जाना नहीं चाहिए। एक तो ईमान की हिफाजत करे कि ईमान हाथ से जाना नहीं चाहिए। जो हकीकतें, जो सवाबित, जो कुरान और सुन्नत की तालीमात तुम्हारे पास थी वह है रहेंगी। हर नए फितने में आ मुबतला होकर अपने ईमान को आजमाइश में मुबतला होने मत दो, ईमान पर जमे रहो। फल तअतीही मनीयतुहु व हुवा युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। मौत आए तो इस हालत में आए कि अल्लाह और आखिरत पर उसका ईमान मजबूत हो। और तीसरी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई वल यती इला الناس الذي يحب يؤتى اليه। ऐसे फितनों के दौर में फितनों से बचने के लिए आदमी को चाहिए कि लोगों के साथ वो सुलूक करे जो सुलूक चाहता है कि लोग उसके साथ करें। सुभान अल्लाह। भाइयों, हमारे और आपके मामलात को हम मामलात सिर्फ समझते हैं, हमारे और आपके मामलात को हम अपनी सिर्फ दुनिया समझते हैं, हमारे और आपके मामलात को हम अपनी दुनिया की वक्ती मसलहत समझते हैं। लेकिन यह हदीस शरीफ हम और आपको बताती है कि यह हमारे और आपके दीन और ईमान की हिफाजत की असास है, बुनियादों में से एक बुनियाद है। अल्लाह के नबी ने क्या कहा, ऐसे फितनों के दौर में फितनों से बचने का अगर इरादा है तो तुम्हें इस तालीम को अपनी जिंदगी में अपनाना पड़ेगा कि तुम्हें लोगों के साथ वही सुलूक करना चाहिए जो सुलूक तुम्हें लोगों की तरफ से अपनी अपने हक में मतलूब है। हाजिर गिरामी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस हम और आपको बतलाती है कि मुआमलात, जिनको हम और आप मुआमला कहते हैं, ये हमारे और आपके दीन से इस कदर जुड़े हुए हैं कि अगर इनमें बिगाड़ आएगा, यह बिगाड़ हमारे और आपके दीनों ईमान तक जाएगा। अहले इल्म ने लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला की एक सजा यह भी है, अल्लाह ताला की तरफ से बंदों को एक सजा यह भी मिलती है कि एक गुनाह के बदले में अल्लाह ताला दूसरी नेकी से महरूम कर देता है। एक गुनाह करता है उसके बदले में दूसरी नेकी से अल्लाह महरूम कर देता है। और इसी बुनियाद पर यह भी याद रखें, अगर कोई आदमी समझता है मेरा ईमान बहुत अच्छा है, मेरी इबादत बहुत अच्छी है, मुआमलात मेरे आगे पीछे चल सकते हैं, याद रखें यह मुआमलात के खलल की सजा यूं मिल सकती है कि आप इबादतों से दूर कर दिए जाएं। आपके मुआमलात का बिगाड़ आपसे दीन और ईमान छीन सकता है।
आप क्या समझते हैं मेरा ईमान बहुत मजबूत है बस मेरे मामलात में गड़बड़ है चल जाएगी? नहीं, ये एक दूसरे से जुड़े हुए मामलात हैं। आपके मेरे मामलात का बिगाड़ मेरी और आपकी इबादतों को बर्बाद करवा सकता है। आपके मेरे और आपकी इबादतों में खलल या मामलात में खलल मेरे और आपके दीन और ईमान को कमजोर कर सकता है, फितने में मुबतला कर सकता है, मुझसे और आपसे ईमान की दौलत छीन ले सकता है। मेरे और आपके सामने जो हक बात है उसे बातिल बनाकर, बातिल को हक बनाकर मेरे और आपकी निगाहों के सामने उसे ओझल कर सकता है। इसलिए जिंदगी में हमेशा यह सबक याद रखें कि हमारे मुआमलात एक दूसरे से इस कदर ज्यादा जुड़े हुए कि हमें हर जगह अपना मुहासबा करके खुद को सुधारने की फिक्र करनी चाहिए। हाजिर गिरामी कदर, जो बात आज के इस खुतबे में मुझे आपके सामने रखनी थी वो एक ही बुनियादी बात है कि हमारे मुआमलात की बुनियाद यह है कि हम सामने वाले की जगह अपने आप को रखकर मुआमला करते हैं। एक मुसलमान के मुआमले का तरीका ही होता है कि वह सामने वाले को की जगह खुद को रखकर देखता है, अपने आप को सामने वाले की जगह पर रखकर वही मामला पसंद करता है और करता है जो मामला वो खुद अपने लिए पसंद करता है। और जब ये कोई कर लेता है तो फिर ये एक तालीम इंसान को इस्लामी शरीयत की दसियों तालीमात का पाबंद बना लेती है, दसियों शर से बचा लेती है, हर किस्म के खैर की तरफ दरवाजे खुल जाते हैं, शर के दरवाजे बंद होने लगते हैं। इसलिए हम और आपको चाहिए कि अपने मुआमलात को सुधारने के लिए इस्लामी शरीयत की इस बुनियादी तालीम को याद रखें कि हम अपने लिए जो पसंद करते हैं वही अपने भाई के लिए पसंद करें। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, तमाम सामईन को, जो बातें कही सुनी गई कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको हमारी इबादत, हमारे अखलाक, हमारे मुआमलात और हमारे ईमान और अकीदे की इस्लाह नसीब फरमाए। हम सबको अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।